हेलो फ्रेंड्स, आज हम दूध गुड़ पोहा बनाएंगे। ये बहुत सिंपल स्नैक है। जैसे स्कूल से बच्चे आते हैं या मॉर्निंग में भी नाश्ते में ले सकते हो। अगर आप डाइटिंग पे हो, कुछ ऑयली नहीं खाना है, तो दिस इज़ अ वंडरफुल स्नैक। एसिडिटी है ओनली, मैं कब बोलती हूँ, यू कैनॉट हैव व्हेन यू हैव अ फीवर और कॉफ है। अदरवाइज कौन से भी अदर इसमें भी यू कैन हैव इट। इट्स वेरी गुड। 2 सेकेंड्स में बनता है। इसमें सिर्फ ये फ्लैट पोहा लेना है, जाड़ा नहीं है, ये बिल्कुल फ्लैट है ये। तो वो लेना है, ये याद रखो आप। और उसको भिगाया नहीं, डायरेक्टली रॉ यूज़ किया है। और ये गुड है इसमें, और दूध हम डालेंगे ऊपर से। सो 2 हैंडफुल ऑफ पोहा लेंगे हम इसमें। जितना चाहे आप ले सकते हो। 2 हैंडफुल से शुरुआत की कर रही हूँ मैं यहाँ पे। और इसमें आप गुड़ डालो अपने टेस्ट अनुसार। मैं ये पूरा 2 टीस्पून गुड़ डाल रही हूँ। जितना स्वीट चाहे आप ले सकते हो। शुगर भी डाल सकते हैं, लेकिन फिर हेल्दी नहीं रहेगा वो शुगर से। गुड़ से इट्स वेरी गुड, यू हैव लॉट ऑफ आयरन। और आप जितना चाहते हो उसमें दूध डालो ऊपर से। तो आप वेस्ट में देखते हो, बच्चों, छोटे बच्चों के लिए जो राइस सीरियल आता है उसके जैसा ही ये। एंड इट्स वेरी गुड। अपना पूरा इंडियन ऑथेंटिक रेसिपी है। जैसे हम आगे, लाइक वी हैव प्रोग्रेस सो मच, लेकिन अपने अच्छे गुड रेसिपीज भूल गए। जस्ट वेरी हेल्दी, अच्छी रेसिपी है। अगर इसमें क्रंच चाहिए, ये ऐसा ही इतना टेस्टी लगता है। गुड़ का स्वाद दूध में बहुत अच्छी तरह से आता है, घुल जाएगा। और फिर अगर चाहते हो आप तो उसमें आप थोड़े बादाम डालो भिगा के, नहीं तो अखरोट डालो। इट टेस्ट वंडरफुल। और फिर इमीडिएटली हो टू ईट, नहीं तो वो पूरा सक कर लेगा। फिर चाहिए तो ऊपर से आप दूध डाल सकते हो बीच में। तो यू शुड ट्राई दिस। आप अपने बच्चों को खिलाएं। इट्स वंडरफुल रेसिपी।